सो अगर आप लोग भी डोज कॉइन को क्लेम करना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरी देखें। इसमें आप लोगों को मैं पूरा तरीका बताऊंगा कि आप लोग डोज कॉइन को कैसे क्लेम कर सकते हैं। सो अगर जिस टेलीग्राम में आप लोगों के पास डोज कॉइन है उसको ओपन करें, उसके बोर्ड को ओपन करें। अभी क्लेम आ रहा है तो सबसे पहले आप लोगों ने टोन कीपर को इंस्टॉल करना है, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोगों के पास बाइबिट या ओकेक्स है तो आप लोगों ने उसमें केवाईसी लाजमी कर लेनी है। केवाईसी के बाद ही आप लोगों ने उसकी यूआईडी और एड्रेस डालना होता है, ठीक है। और आप लोगों के पास टोन कीपर में 0.1 या 0.2 टोन होना लाजमी है, जिससे आप लोग एयर ड्रॉप क्लेम कर पाओगे। तो बोट ओपन करने के बाद सबसे पहले आप लोगों ने ऊपर कनेक्ट वैलेट करना है, जिससे आप लोग क्लेम करोगे अपने डोज कॉइन को। उसके बाद ही आप लोग एक्सेस कर पाओगे। सबसे पहले आप लोगों ने कनेक्ट वैलेट करना है, यहाँ से ऊपर ऑप्शन आ रहा है कनेक्ट वैलेट का। उसके बाद आप लोगों ने टोन कीपर ही करना है। सो यहाँ पर मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप लोग मतलब रिडायरेक्ट हो जाओगे दोबारा से अपने बोट में। उसके बाद आप लोगों ने डिपॉजिट टू एक्सचेंजेस का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर, इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आ रहा है एक्सचेंजेस, तो इसके ऊपर आप लोगों ने कंटिन्यू करना है। उसके बाद आप लोगों के पास अगर बाय बिट है तो बाय बिट में डिपॉजिट करें, अगर आप लोगों के पास ओकेएक्स है तो ओकेएक्स में करें। तो यहाँ पर मेरे पास बाय बिट है तो मैं बाय बिट के ऊपर क्लिक करके सेंड एयर के ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। डू यू हैव एन बाय बिट अकाउंट, तो उसके बाद आप लोगों ने यस आई हैव इट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद बायबिट की यहाँ पर आप लोगों ने यूआईडी डालनी है, सबसे पहले डालनी है। मेमो भी डालनी है, डिपॉजिट एड्रेस डालना है और बायबिट यूआईडी डालनी है। तो यहाँ से मैं अपनी बायबिट की यूआईडी निकाल लेता हूँ। तो यहाँ से सबसे पहले मैं अपना एड्रेस कॉपी करता हूँ, यहाँ से डोज का अपना एड्रेस डालता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों ने मेमो डालनी है। ये मेमो आप लोगों ने लाज़मी डालनी है, नहीं तो आप लोगों का डिपॉज़िट नहीं होगा। उसके बाद आप लोगों ने अपनी यूआईडी डालनी है बायबिट की, ठीक है? सो यहाँ पर आप लोगों ने ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों के पास आ रहा होगा यूआईडी, इसको आप लोगों ने कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है। उसके बाद आप लोगों ने सेंड के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर आई कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। डिपॉज़िट इन प्रोग्रेस आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है? उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर नीचे वूफ के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर लिखा आएगा जो भी आप लोगों के कॉइन होंगे वो लिखा आ जाएगा विड्रॉविंग। तो यहाँ पर आप लोगों ने वेट करना है। 20 अगस्त को आप लोगों की एक्सचेंजेस में जो है डोज आ जाएंगे।